Welcome again, student. This is my second part of this video, the chapter. Okay, let's continue. Wind current. What is wind current? There are two main factors responsible for wind current: are uneven heating of the earth and uneven heating of land and water. First, uneven heating of the earth. Different parts of the earth receive different amounts of the sun heat. अलग अलग पार्ट्स अर्थ का अलग अलग अमाउंट्स ऑफ द सन हीट रिसीव करते हैं. द सन रेज फॉल डायरेक्ट ऑन द इक्वेटर. हमारा जो सन रे है, सन का जो किरण है वो डायरेक्ट इक्वेटर में ही गिरता है. ठीक है. सो रीजन्स क्लोज टू द इक्वेटर गेट मैक्सिमम हीट फ्रॉम द सन. इसीलिए इक्वेटर का जो रीजन है उससे करीब उसी सबसे ज़्यादा यानी कि मैक्सिमम अमाउंट में हीट मिलता है सन से. द एयर इन दिस रीजन बिकम वार्म एंड राइजेस अप. ठीक है. The cooler air from the regions between 0 to 30 degree latitude on the either side of the equator moves to take the place of the warm air. These winds blow from the north and the south pole south toward the equator. यही wind blow करता है north से south pole equator के towards में. तो the air at the poles is much colder than latitude about 60 degree. कितना डिग्री? 60 degree. The warm air at this latitude rises up and the cold air from the poles rushes in to take its place and thus set up a wind circulation from the poles to the warmer latitude. Okay. Now uneven heating of the land and water. The sun heats up land and water differently. अलग तरीके से. कैसे? The land heats up quicker than the water. It also cools down quicker than water. मतलब कि जमीन जो है वो पानी से जल्दी गर्म होता है और पानी से जल्दी ठंडा भी होता है. During summer, the land near the equator warms up faster than that of the water in the ocean. The air over the land becomes hot and rises up. This causes the wind to flow from the ocean toward the land. These winds are moisture land and they are called monsoon wind. In winter, the situation is reversed. The winds flow from the land toward the ocean. This is how monsoon and winds are caused. Can you now explain why Tamil Nadu gets maximum rain in winter? Monsoon winds bring rain to almost all parts of the India. Farmers welcome rain because they depend mainly on the rain for their crops production. Now, thunder, storm and cyclone. ठीक है. इसको हम लोग वायलेंटली बोल सकते हैं कि जो विंड ब्लो करता है उसको थंडर स्टॉर्म या फिर साइक्लोन बोलते हैं. इन नेचर विंड समटाइम क्रिएट डिजास्टर एंड पोज थ्रेट टू ह्यूमंस, एनिमल्स एंड प्लांट्स लाइफ. नेचर में है कि कभी कभी जो हवा है वो जब ज़्यादा तेज चलने लगे तो वो बर्बाद भी करके जाती है थंडरस्टॉर्म और साइक्लोन के थ्रू. तो थंडरस्टॉर्म क्या है? ड्यू टू द सन हीट द टेम्परेचर ऑफ अ प्लेस राइजेस. द इंक्रीज इन टेम्परेचर वार्म्स द एयर एंड क्रिएट्स स्ट्रॉन्ग winds and which rises in the upward direction, and these winds carry water droplets along with them. These water droplets can freeze into ice crystal. The ice crystal collide with each other due to the swift rising air. क्या होता है ना कि सन की हीट के कारण जो टेम्परेचर है उस जगह का प्लेस का वो इंक्रीज हो जाता है. ठीक है. और एयर को गर्म कर देता है और ये करता है कि स्ट्रॉन्ग विंड के अपवर्ड डायरेक्शन में उड़ने लगता है. और ये जो विंड है अपने साथ बहुत से ड्रॉपलेट्स यानी कि पानी की बूंदें लेके जाती हैं. ये वाटर ड्रॉपलेट्स हैं ये धीरे धीरे बर्फ यानी कि आइस क्रिस्टल में चेंज हो जाती है. आइस क्रिस्टल कोलाइड होकर एक दूसरे को स्विफ्ट यानी कि राइजिंग एयर को स्विफ्ट करने के लिए मदद करती है. दिस कोलिजन प्रोड्यूस स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी एंड द क्लाउड्स गेट्स चार्ज्ड. दिस ह्यूज स्पार्क आर प्रोड्यूस्ड बिटवीन क्लाउड्स और बिटवीन क्लाउड्स एंड द ग्राउंड. समझ आया? दिस इज द लाइटनिंग वी सी. वही लाइटनिंग को हम लोग देखते हैं. द लाइटनिंग हिट्स द एयर इन द पास सो क्विकली दैट अ लाउड साउंड इज प्रोड्यूस्ड. और जब वो लाइटनिंग होती है ठीक है तो वो हम लोग को बहुत लाउड साउंड एक सुनाई देती है. थंडरिंग, वो थंडरिंग होता है. ठीक है. थंडरस्टॉर्म डेवलप इन हॉट ह्यूमिड ट्रॉपिकल एरियाज लाइक इंडिया वेरी फ्रीक्वेंटली. वी शुड टेक द फॉलोइंग प्रिकॉशन ड्यूरिंग द थंडरस्टॉर्म. तो ये थंडरस्टॉर्म बहुत ही मतलब डेंजर होता है. तो इसके लिए कुछ प्रिकॉशंस हैं, कुछ स्टेप्स है जो हम लोग को लेने चाहिए. वी शुड नॉट टेक शेल्टर अंडर टॉल ट्री और टावर. कोई टावर या फिर पेड़ के नीचे हम लोग को नहीं रहना है. वी शुड नॉट टेक शेल्टर अंडर अम्ब्रेला विथ मेटेलिक एंड. अगर उसका छाता का जो एंड होता है वो अगर मेटेलिक था तो उसको नहीं लेकर रहना है. वी शुड नॉट सिट नियर ए विंडो. किसी खिड़की के पास नहीं रहना. वी शुड टेक शेल्टर इन बस और कार. हमें कहाँ रहना चाहिए? या फिर बस या फिर कार के नीचे. अब साइक्लोन. You know that the water change into water vapor on heating. आपको तो पता ही है. It means it requires heat to change its form. Do you think water release heat when water vapor condenses into liquid again? Yes. Water release heat during the process. आपने ये चैप्टर पिछली क्लास में पढ़ा ही होगा. You have read about the water cycle. Before cloud formation, water takes up heat from the sun to change into water vapor. When water vapor changes back to liquid from a raindrop,
It releases heat into the atmosphere. This heat warms the air around. The warm air rises and a low pressure area develops. The air rushes to that area to fill the space. This cycle is repeated and a chain of low pressure area with high speed winds revolving around it develop. This weather condition is called a cyclone. आपने पिछले क्लास में वाटर साइकिल के बारे में पढ़ाई है. तो बिफोर क्लाउड फॉर्मेशन, बादल बनने के पहले क्या होता है कि वाटर जो है वो हीट के थ्रू मतलब हीट लेता है, ठीक है, सन और क्या करता है, वाटर पेपर में चेंज हो जाता है. जब वाटर पेपर फिर लिक्विड फॉर्म में बदलता है यानी कि रेन ड्रॉप में, तो वो रिलीज करता है हीट यानी कि एटमोसफेयर में. तो ये हीट गर्म हो जाता है हमारे चारों तरफ. और जो वार्म एयर है वो लो प्रेशर एरिया में हो जाता है. उसके बाद वो एयर जो है वो रशिश करता है एरिया को, स्पेस को फिल करने के लिए. वो साइकिल रिपीटेड होता है एक लो प्रेशर एरिया में. वो हाई स्पीड विंड रिवॉल्विंग अराउंड डेवलप. उसके बाद क्या होता है, इसी कंडीशन को साइक्लोन बोलते हैं. ठीक है, ये फॉर्मेशन ऑफ साइक्लोन, इसको हरिकेन भी बोलते हैं.